अविवाहित तरुणांना हेरून लग्नाचा बनाव रचणाऱ्या टोळीला धुळ्यामधील चाळीसगाव रोड पोलिसांनी गजाड केलाय या टोळीनं धुळे शहरातील एका तरुणाला तब्बल तीन लाखांचा गंडा घातलेला होता तक्रार प्राप्त होता चाळीसगाव रोड पोलिसांनी धडक कामगिरी करत अगदी शितापीनं या टोळीला जेरबंद केलाय शहरामधील चाळीसगाव रोड परिसरात राहणारा तरुण ज्ञानेश्वर रोहिदास चौधरी हा आपल्या लग्नासाठी योग्य अशा मुलीच्या शोधात असताना एजंट मोरे याने सुंदर अशा बनावट नवरी मुलीचा फोटो दाखवला सदरील मुलगी पसंत आल्यानं तरुणासह त्याच्या नातेवाईकांनी त्याचा विवाह घाईघाईमध्ये लावून दिला त्यानंतर बनावट नवरी आणि बनावट मुलीच्या आईनं संधी साधून त्या ठिकाणाहून पळ काढला होता त्या टोळीला पकडल्यानंतर आज चाळीसगाव रोड पोलिसांनी यावेळी बनावट नवरी तिचे बनावट नातेवाईक बनणाऱ्या आरोपींच्या हातामध्ये पोलिसांनी दिलेले फलक लक्ष वेधून घेत होते तथापि बनावट नवरी मुलगी ही अल्पवयीन असल्यामुळं तिची रिमांड होम मध्ये रवानगी करण्यात आली आहे दरम्यान या कारवाईमुळे ठगबाजी करणाऱ्या टोळीमध्ये धडकी भरणार आहे पोलिसांनी पकडलेल्या टोळीनं अन्य तरुणांची फसवणूक केली असण्याची शक्यता देखील आहे पोलीस देखील त्या दिशेने तपास करीत असल्याची माहिती सहाय्यक पोलीस अधीक्षक ऋषिकेश रेड्डी यांनी यावेळी दिली आहे अगस्त को एक चालीसगांव रोड की पुलिस स्टेशन के अंडर एक तकरार हुआ है उसमें एक बत्तीस साल का व्यक्ति था तो उसने एक मैरिज एजेंट को कांटेक्ट किया था तो वो मैरिज एजेंट दूसरी मैरिज एजेंट को उसका नाम दिया था उसको कांटेक्ट किया था फिर ये जो मैरिज एजेंट है उसने एक लड़की दिखाने के लिए ये जो हमारा कंप्लेनेंट को मध्य प्रदेश पंसाले गाँव है आ, तो वहां पे बुलाया गया था तो वहां पे उसने एक फेक सेटिंग करवाया थी उसने एक उसको लड़की भी दिख, दिखाई थी उसको माँ करके दिखाई थी उसका लड़की का बाई करके एक आदमी को ऐसे पूरा एक फेक सेटअप उसने करके आ, एक मैरिज का इनिशियल जो दिखाने वाला है वो उसने कर दिया फिर उसके बाद उस लोगों ने वापस आ गया शादी फिक्स करवा लिया फिर उसके बाद वो जो एजेंट है उसने तीन लाख रुपए मांगनी किया एंड ये जो आदमी है उसने तीन लाख रुपए उसको पैसा भी वापस पैसे दे दिया फिर उसके बाद उसने शादी के लिए गया था शादी उसको मध्य प्रदेश में वहां पे एक मंदिर थे वहां पे हो गया फिर उसके बाद वहाँ पे शादी होने के बाद वो जो जब आते आते जब दूल्हे वापस आता ना साकरी में वो जो उसका माँ आनी उसका जो जो लड़की है दोनों वहां से भाग गए फिर उसके बाद उसको पता चला ऐसे उसको फसौनुक हो गया फिर हमारा पुलिस स्टेशन में आके उसने तकरार दिया फिर उसके बाद हमने इश्यू को सीरियसली लिया बिकॉज ऐसा सिटी में दोन तीन वेला हुआ है। तो हमारा चालीसगांव रोड जीवन बोर्ड से आ, उसकी टीम के साथ उसने आठ दिन आ, पूरा एफर्ट्स लिया उसका सी डी आर किया वहां पे जाके हमने सीसीटीवी देखा बहुत सारे एफर्ट्स लेने के बाद हमने उसमें जो आ, जो मेन लोग हैं उसको हमने पांच लोगों को अभी आठ लोग आरोपी किया हमने उसमें हमने पांच लोगों को अभी ताबे में ले लिया उसमें एक जो उसने लड़की दिखाई गई है वो माइनर गर्ल है तो उसको हमने नाम हम रिवील नहीं कर सकते बट जो अदर लोग है जो उसका मां जो बना है उसकी जो घर दिखाया वो घर की मालक एंड उसका जो बाय है तो ये पूरा फेक सेटअप को हमने 40 बोर और पुलिस स्टेशन ने हमने बस्ट किया है एंड उसमें और दो तीन लोग हैं हम और अरेस्ट करने की है तो वो लोग भी हम अरेस्ट कर देंगे इसमें हमने एक बाइक जब्त किया है एंड उसमें, उसमें जो एक मेन एजेंट है है वो वो अभी तक अरेस्ट नहीं हुआ है। वो हो गया तो हमारा और भी अच्छा रिकवरी हो जाएगा तो ये पूरी कार्रवाई के लिए मैं चालीसा रोड पुलिस स्टेशन स्पेशली हमारा पी एस एंडे साहब है है ना उसने बहुत मेहनत किया है हमारा पी एस ए पाटिल साहब भी बहुत मेहनत लिया है हमारा डीबी स्टाफ को भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन देता हूँ